बारिश या तूफान के वक्त बिजली कड़कना काफ़ी आम होता है। आपने देखा होगा कि पहले आकाश में एक लाइट चमकती है, उस लाइट के चमकने के बाद एक तेज़ आवाज़ आती है। इसे बिजली का गरजना कहा जाता है। बादलों में रगड़ की वजह से अपोजिट इलेक्ट्रिक चार्ज क्रिएट होते हैं और ये जब एक बादल या दूसरे बादल के बीच में डिस्चार्ज होते हैं तो बिजली पैदा होती है। और वहीं बादलों में ज़मीन पर बिजली तब गिरती है जब इनके बीच में इलेक्ट्रिक चार्ज का आदान प्रदान होता है। दोनों ही तरीके की बिजली की स्पीड काफ़ी तेज होती है और माना जाता है कि इसकी स्पीड करीब 1,00,000 किलोमीटर पर सेकंड के हिसाब से होती है। बिजली की लाइन या जो स्ट्रीक होती है उसके आसपास की हवा कुछ ही देर में 20,000 से 50,000 डिग्री सेल्सियस तक गर्म हो जाती है और ये इतनी गर्म होती है कि ये एक्सप्लोजन की तरह फैलती है और फिर इससे तेज झटके वाली वेव्स पैदा होती हैं और ये वेव्स ही हमें गरज या गड़गड़ाहट के रूप में सुनाई देती हैं और इस आवाज़ की स्पीड 340 मीटर प्रति सेकंड